तो यार एक ऐसा एनिमे शो जो पिछले 50 साल से अब तक चल रहा है और अपना डोरेमोन भी इस एनिमे से पीछे है, लेकिन अपना डोरेमोन भी 50 सालों से ज्यादा चला है। इस एनिमे शो का नाम है सजाई-सान, जो 1969 से अब तक चल रहा है और जिसके 2600 से ज्यादा एपिसोड रिलीज हो चुके हैं। यही नहीं, इसके 7500 से ज्यादा मिनी एपिसोड भी रिलीज हो चुके हैं। इसीलिए सजाई-सान लॉन्गेस्ट रनिंग एनिमे टीवी शो है जो पिछले 55 सालों से चल रहा है और अपना डोरेमोन इसके पीछे है जो 52 साल ही चला है। क्या तुमने सजाई-सान देखा है?